नमस्कार दोस्तों, मेडिसिन रिव्यूज में आपका स्वागत है। पेश करो अजीप्रो 250 टैबलेट का रिव्यू। अजीप्रो टैबलेट सबसे ज़्यादा इस्तेमाल की जाने वाली थ्रोट इन्फेक्शन की टैबलेट है। ये सिप्ला की बेस्ट क्वालिटी प्रोडक्ट है। ये बहुत फेमस है। ये फेमस है अपने गुणों के कारण। ये बैक्टीरियल इन्फेक्शन के इलाज की बेहतरीन दवा है। ये कान का इन्फेक्शन, गले में तकलीफ, गले में इन्फेक्शन, टॉन्सिलाइटिस, टॉन्सिल में सूजन, थ्रोट इन्फेक्शन, लैरिंगाइटिस, ब्रोंकाइटिस, निमोनिया, साइनोसाइटिस, टाइफॉइड, श्वसन मार्ग में इन्फेक्शन, चेस्ट में इन्फेक्शन, त्वचा में इन्फेक्शन, मूत्रनली में इन्फेक्शन, यूरेथ्राइटिस, सर्विसाइटिस, अस्थमा आदि के इलाज की बेहतरीन टैबलेट है। ये 6 टैबलेट की स्ट्रिप आती है, येलो कलर की है, साइज स्मॉल है, इजी टू सॉलो, इजी टू ट्रैवल है। ये लोगो देखिए यहाँ पे सिप्ला का, ये इंडिकेट करेगा कि आपने ओरिजिनल अजीप्रो 250 टैबलेट खरीदी है। ये बहुत सस्ती है, इसकी कीमत है सिर्फ 58 रुपीज़। ये सभी मेडिकल स्टोर्स में और ऑनलाइन इजीली अवेलेबल है। ये जेनरिक है, रिजल्ट स्टैंडर्ड जैसा है। जानते हैं अजीप्रो 250 टैबलेट का कंपोजिशन। दोस्तों, कंपोजिशन देखने से पहले अगर आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से कीजिए और बेल आइकन को दबाएं, जिससे आने वाली नई वीडियो को नोटिफिकेशन आपको फ्री में मिल सके। ये 100% फ्री है। यह बेस्ट एंटीबायोटिक है, एंटीबैक्टीरियल है, वायरस के अगेंस्ट काम नहीं करता। ये सबसे ज़्यादा थ्रोट इन्फेक्शन में इस्तेमाल करते हैं। अजीप्रो टैबलेट डॉक्टर की सलाह से ले, अवॉइड सेल्फ मेडिकेशन। इसकी मात्रा है सुबह शाम 1 टैबलेट। और अगर आप 500 मिलीग्राम की टैबलेट ले रहे हो अजीसिफ, वो भी सिप्ला की है, तो ओडी डोज ले। सिर्फ 3 दिनों में थ्रोट इन्फेक्शन को आप अलविदा कह सकते हैं। खासकर प्रेगनेंसी, लैक्टेशन और डायबिटिक पेशेंट में डॉक्टर की सलाह से ले, अवॉइड सेल्फ मेडिकेशन। ये सस्पेंशन 250 मिलीग्राम 500 मिलीग्राम की स्ट्रेन में आता है। साइड इफेक्ट है एंटीबायोटिक एसोसिएटेड डायरिया, मतलब दस्त, स्किन रैशेस, लाल चकत्ते, पेट में दर्द। ये सामान्य है, हमेशा होते हैं ऐसा नहीं। अगर परिस्थिति ज़्यादा गंभीर हो तो तुरंत डॉक्टर से संपर्क करें। अगर आपको वीडियो पसंद है तो लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें। धन्यवाद।